करते हैं होम रेमेडीज। सो खांसी के लिए बच्चों में खासकर, क्योंकि होम रेमेडीज का इस्तेमाल सबसे ज़्यादा बच्चों में होता है, बड़ों में भी होता है। सो बच्चों में या बड़ों में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल की जाने वाली भी जो होम रेमेडीज़ है और जो अच्छी हैं, जो सेफ़ हैं, उसके बारे में बात करते हैं, जो कि वो कई लोगों को घर में अवेलेबल सब्सटेंसेस से हो जाता है, कॉस्टली नहीं है, उससे आराम भी आ जाता है, तो बहुत अच्छी चीज़ है। सबसे पहले बात करें रनिंग नोज़। अगर आपका रनिंग नोज़ है, बच्चे का रनिंग नोज़ है, छोटा बच्चा है, तो उसे सिर्फ सक्शन करें, सक्शनिंग। बड़े तो उसे स्नीज आउट कर लेते हैं, बच्चों को उतना नहीं समझता, तो उसमें आप बल्ब सिरिंज आती है, वो बल्ब सिरिंज जैसी एक सक्शन आती है, बहुत सिंपल, डॉक्टर के पास भी जा सकते हैं, वो सक्शन कर सकते हैं ताकि वो लिक्विड आप अपने बच्चे के नाक से इधर से निकाल लें। लंबे अंदर तक नहीं है, ऊपर ऊपर सक्शन होता है, बल्ब सिरिंज जैसी चीज़, आप उसको देख सकते हो कैसा दिखता है, राइट, रनिंग नोज के लिए। और रनिंग नोज बार बार हो रहा है, बार बार हो रहा है, बार बार हो रहा है, तो फिर आप उस वायरल इन्फेक्शन के लिए एक पीडियाट्रिशियन से बात कर सकते हैं। अल्टीमेटली फ्लूइड्स और रेस्ट, ये भी बच्चे के लिए बहुत ज़रूरी है, प्रॉपर खाना बहुत ज़रूरी है, राइट, उसको भी इम्पोर्टेंस देना है। उस केस में भी इवन अगर ब्लॉक्ड नोज हो, नाक बंद भी हो, और मान लीजिए 3 महीने से लेके 1 साल तक का बच्चा हो, तो 3 मंथ से लेके 1 साल तक का बच्चा हो, तो आप उसे फिर भी स्लोली जो कॉमन कोल्ड होता है उसके चलते में स्लोली उसको फीड करते रहेंगे, ब्रेस्ट फीडिंग। जी हाँ, ब्रेस्ट फीडिंग को बंद नहीं करते हैं कॉमन कोल्ड में भी, और इवन अगर छोटा भी बच्चा हो तो भी, कोल्ड हो या जो भी हो, उसको ब्रेस्ट फीड करना है, याद रखिए। वो क्या कर सकते हैं, और एक सलाइन ड्रॉप्स आती है, अगर ब्लॉक्ड नोज है तो सलाइन ड्रॉप्स क्या होता है, नॉर्मल सलाइन होता है, उसका ड्रॉप्स आप नाक में डालोगे, उससे क्या होगा, नाक के जो ब्लॉक नोज है उसको लूज कर देगा, उसको रिलैक्स कर देगा, उसको मॉइस्ट कर देगा, तो बच्चे को भी अच्छा लगेगा और इट विल बी गुड। वो बढ़िया चीज़ है जो आप 2 से 3 ड्रॉप हर एक नॉस्ट्रिल में दिन में 2 से 3 बार डाल सकते हैं, राइट। और ये सलाइन ड्रॉप्स जो होते हैं फार्मेसी से आपको बिना किसी प्रिस्क्रिप्शन से भी मिल जाएंगे बहुत आसानी से। सो बच्चों में सलाइन ड्रॉप्स आप डाल सकते हैं, सक्शनिंग या नेजल इजी क्लीनिंग कर सकते हैं, दैट इज़ व्हाट यू कैन डू, राइट। आप अपने जो वॉशेज, नेजल वॉशेज या अंदर तक वॉशेज करने की कोशिश नहीं करेंगे, ठीक है, याद रखिए, वो बहुत ज़रूरी है। हर बार बच्चे का जो वो है, क्या बोलते हैं, जब बच्चे को ऐसा कुछ होता है तो उनकी बॉटल्स दूसरे बच्चे को डायरेक्टली नहीं, कोई भी एक बच्चे के लिए एक बॉटल हर बार यूज़ के बाद उसे वॉश किया जाएगा। अगर आपका कोई तो यही पॉइंट अप्लाई करेगा बड़ों में भी सलाइन ड्रॉप्स बहुत अच्छे से काम करती हैं। अब बड़े क्या करते हैं, ओट्रिविन, राइट, वो दवाई ले लेते हैं, ओट्रिविन से नाक खुल जाता है, फट से आराम आ जाता है, लेकिन विक्स इनहेलर ले लेते हैं, उससे आराम आ जाता है, लेकिन वो चीज़ से ज़्यादा बेहतर है सलाइन नेजल ड्रॉप, सेफ है। ओट्रिविन बहुत ज़्यादा लंबे समय तक, 1 हफ्ते से ज़्यादा लंबे समय तक अगर लेंगे तो आपका कंजेशन ज़्यादा फ्रीक्वेंटली होना शुरू हो जाएगा, धीरे धीरे ज़्यादा आ जाएगा, तो वो एक्यूट सिचुएशंस के लिए चल जाएगा, लेकिन रेगुलर यूज़ के लिए नहीं, राइट। दूसरी बात आई खांसी की, आखिरी में बात आई खांसी की, या स्टबॉर्न म्यूकस की बात करें। स्टबॉर्न म्यूकस है, निकल ही नहीं रहा, तो एक बच्चे के केस में आप एक जो कॉटन स्वैब होता है, ईयरबड, उस कॉटन स्वैब पे आप गीला करके प्यार से बच्चे के नाक से वो निकाल सकते हैं, दैट इज़ वेरी ओके। फिर खांसी, अगर तो खांसी है, बच्चा 1 साल से छोटा है, तो उसे शहद नहीं देना है। 1 साल से छोटे केस में छोटे बच्चे को शहद देते हैं तो उसमें शहद में एक बैक्टीरिया होता है, हो सकता है, होता नहीं है, हो सकता है, जिससे इन्फेंट बॉटुलिज्म का रिस्क होता है। ये ज़्यादा केस में नहीं होता, लेकिन हो गया तो इसका इलाज नहीं है, इसलिए पहले नहीं देंगे। 1 साल के बाद बच्चे में वो इम्यूनिटी आ जाती है कि वो उसे खा सके। तो 1 साल से ऊपर बच्चा है, उसको खांसी है, तो इलाज है शहद। जी हाँ, इलाज है हनी आप देंगे 2 से 5 ml, 2 से 5 ml, जितना ज़रूरत पड़े उतना, कोई दिक्कत नहीं है 1 साल के ऊपर, राइट। क्या करता है हनी, शहद क्या करता है, म्यूकस पतला करता है और लूज करता है, गला सूद करता है, खांसी कम करता है, और थोड़ा सा एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट भी है उसमें।
राइट, ये याद रखिए। और हनी को आप जो कॉर्न सिरप उसके साथ नहीं यूज़ करेंगे, वो एक चीज़ आती है बाहर के देश में, अपने पास है नहीं, बाकी होती भी होगी। और तो हनी इज़ वेरी गुड, ठीक है। और हनी रात को भी लगा के बढ़िया बढ़िया कफ सप्रेसेंट यूज़ कर सकता है। इवन 2 साल से ऊपर, 1 साल से ऊपर कितना भी बच्चा हो, उसको हनी दे सकते हैं। बड़ों को भी हनी बहुत अच्छा काम करता है। बड़ों के केस में हनी में थोड़ा जिंजर, अदरक अदरक मिला के, अदरक का रस मिला के वो और अच्छा काम करता है बड़ों के केस में, बिकॉज वो थोड़ा जलता है। मेक श्योर हनी या शहद लेने के बाद इमीडिएटली पानी नहीं पिएंगे। पानी पी लेने से आपके गले में वो लगी हुई दवा या ये दवा वो सारी अंदर चले जाएगी। सो इट नीड्स टू बी देयर, राइट, तो फायदा होगा। जी हाँ, ये होम रेमेडी है, जी हाँ, ये काम करती है। उसके बाद अगर 2 साल से ऊपर एज है, बड़ों की भी, बड़े हैं तो बड़े हैं, 2 साल से ऊपर है, उनका खांसी है, तो फिर आप उसमें रब, विक्स रब, मेंथोलेटेड रब लगा सकती है। हाँ, मेंथॉल जो होती है विक्स में, वो काम करती है। वो आप नाक के ऊपर बड़ा सा लेयर लगा सकते हैं, चेस्ट पे लगा सकते हैं, नाक पे, चेस्ट पे और बैक पे वो लगा सकते हैं। रात में सोते समय वो बहुत अच्छे से काम करती है। ओवर द थ्रोट गले पे लगा सकते हैं, राइट। ये मेडिसिन जो होती हैं ये बच्चे के गले को, चेस्ट को सूद करती है, राइट। अगर तो खांसी सर्दी के साथ है, राइट, रिमेंबर दिस। अगर वीजिंग की साउंड आ रही है, सांस में आवाज़ आ रही है, सांस में दिक्कत आ रही है, बड़ा है छोटा है, डॉक्टर के पास जाना है, वेरी इंपॉर्टेंट। और दूसरी बेसिक्स नहीं भूलना है, बेसिक है लिक्विड्स, प्लेंटी ऑफ फ्लूइड, पानी बहुत बहुत पिलाना ज़रूरी है। बच्चा हो बड़ा हो, पानी पीते रहें। पानी ही उसका इलाज है मेन। बॉडी के अंदर पानी कम हो जाता है जब ऐसे कुछ भी इन्फेक्शन या वायरल या कफ या एलर्जी कफ होता है, बहुत ज़रूरी है पानी, ताकि पानी ही उस म्यूकस को थिन करेगा, अपने आप आने वाले म्यूकस को थिन करेगा और इजी हो जाएगा वो कफ को, म्यूकस को निकालना। रिमेंबर दिस। फिर आएगी ह्यूमिडिटी। हवा में ह्यूमिडिटी को मॉनिटर करना होता है। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिफायर्स, बहुत ज़्यादा ड्राई एयर है, बहुत ज़्यादा एसी भी चलते हैं, तो एयर बहुत ड्राई हो जाएगी। ड्राई एयर से नाक के म्यूकसेस ड्राई हो जाते हैं, एलर्जिक रिएक्शंस बढ़ जाते हैं, तो वो अच्छा नहीं है। तो आप घर में ह्यूमिडिफायर्स चला सकते हैं। बेसिक चीज़ें, घर में जो एयर है उसको ह्यूमिडिफाई करना ज़रूरी है, ये बात याद रखिए, ठीक है। और बच्चों के केस में, बड़ों के केस में अगर बुखार आ जाता है खांसी के साथ, तो खुद से एंटीबायोटिक नहीं लेंगे, खुद से बच्चों को या बड़ों को एंटीबायोटिक नहीं देंगे। ऑलरेडी बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस फैल रहा है, फैल चुका है पूरी दुनिया में। हम एजुकेटेड लोग हैं, हम तो ना फैलाएं। आपको बुखार है, बुखार एंटीबायोटिक से नहीं ख़त्म होगा, बुखार ख़त्म होगा पैरासीटामोल से। एसिटामाइनोफिन, टाइलोनॉल, पैरासीटामोल, ब्रूफिन, इनसे दर्द खत्म होगा, इनसे बुखार खत्म होगा। आप वो घर में एक गोली ले लीजिए। जब बुखार 101 से ऊपर है, 101, 102 तक नहीं है, आप दवा नहीं लेंगे। बुखार को ख़त्म नहीं किया जाता, बुखार को मैनेज किया जाता है। बुखार का काम है अपनी बॉडी गर्म करना और बैक्टीरिया वायरस को मार देना। आप अगर उसे पहले मार दोगे बुखार को, तो आपका बैक्टीरिया वायरस नहीं मरेगा। सो ये हुई बात जो एक्चुअल होम रेमेडीज़ खांसी के काम करते हैं। इसके अलावा अगर गला ख़राब है, अगर गला ख़राब होने के वजह से गला ख़राब होने की वजह से खांसी है, जी, हमें थ्रोट कंजेशन पता चल रहा है, खाते समय लग के जाएगा गले के पीछे, आपको खरखर होगी गले में, तब आप गार्गल्स कर सकते हैं। आप सलाइन वाटर गार्गल कर सकते हैं, गर्म पानी में नमक डाल के गार्गल कर सकते हैं, उससे थ्रोट को थोड़ा आराम मिलेगा। उससे बेहतर गार्गल है बीटाडीन गार्गल, बीटाडीन माउथ गार्गल्स आते हैं, उनसे गार्गल कर लेना एक्चुअल एंटीबायोटिक जितना इफेक्ट देता है। जैसे घाव पे दवा लगाते हैं बीटाडीन की तो वो ठीक हो जाता है, वैसे गले में जब गार्गल करते हैं तो गले की खराश, खांसी, गले का इन्फेक्शन भी ठीक हो जाता है। सो ये 3-4 चीज़ें आप कर सकते हो, बहुत अच्छी रेमेडीज़ हैं, बहुत अच्छा इफेक्ट करता है। और आप खांसी की दवा अगर लेते हैं तो
कफ सप्रेसेंट, एक्सपेक्टोरेंट, इन दो में फ़र्क समझें। सप्रेसेंट ड्राई कफ में दी जाती है और एक्सपेक्टोरेंट दिया जाता है जब आपका म्यूकस आ रहा है लेकिन नहीं निकल रहा, जिसमें बलगम आ रही है। सो वो डॉक्टर देते हैं, ऑब्वियसली दैट इज़ आवर जॉब। सो आप उसमें इन्वॉल्व ना हो और अपना ट्रीटमेंट करना है तो होम रेमेडीज से करें, ठीक। थैंक यू सो मच। बताइए अब आपके सवाल आप नीचे कमेंट सेक्शंस में ज़रूर लिखिए और मिलते हैं।